ये बताइए किसकी ज्यादा अच्छी आवाज थी, चलो बताओ। दोनों की बहुत अच्छी थी, दोनों विनर है मेरे लिए। 2000 years later. So what's up guys, welcome back to the new video. My name is Tommy, you are watching Somi, Momi and Tommy and this is मोमी। तो गाइस आज हम बहुत एंजॉय करने वाले हैं और आज हम करेंगे फनी एनिमल चैलेंज। तो आज का सीन कुछ ऐसे है, मैं इसे कुछ आवाजें ये इससे दूंगा और कुछ आवाजें ये देगी जिसे हमें मरे गए जानवर की तरह आवाजें निकाल दे। तो अब कौन पहले शुरू करे? क्या करूंगी? तुम करोगी? अच्छा तो मैं तुम्हें पहली आवाज देता हूँ बकरी की। मैं हाय हाय देख रहे हो आवाज में करूंगी थी। और दूसरी आवाज दूंगा भी यही चल रहा है इसी से साथ। नहीं दूसरी आवाज में देता हूँ एक वुल्फ की। तो और अब तीसरी आवाज दूंगा, तुम बताओ। तीसरी आवाज पे चॉइस है, जो तुम बताओगे वही दूंगा। तीसरी आवाज कोई भी दे दो, कवर के दे दो। हाँ कवर की। तो अब आगे मेरी बारी। इसके बाद ना कोई बोनस वॉइस भी हम करेंगे, मतलब एक एक्स्ट्रा हो गया। तो अब तुम मुझे दो आवाजें। डंकी की। ओए डंकी की। तो तुम्हारी मर्जी है। डंकी की करूं? अब कोई मुर्गी की। तीसरी कोई भी तीसरी ना देता तो गाय की। तो बोनस अभी इतनी काफी नहीं है कि मैंने थोड़ा अच्छा करना। तो मैं तुम्हें देता हूँ तुम्हें खोते की आवाज, तुम गीदड़ की आवाज। मरी होगी की आवाज। क्या मैं तो कैसे लगे लाइक जरूर करना है। अभी आवाजें खत्म नहीं, आगे की वीडियो एंजॉय करें। अभी आवाजें होती है एक और, इससे वजह गधे की आवाज, कुत्ते की आवाज। अब तुम मुझे कौन सी आवाज दोगी? कोई सी भी जो चॉइस कर लो। कैट की। Run. मम्मी बिल्ली की आवाज। तो अब ये आएगी सोनी हमारे पास है कि जज करिए कौन चैलेंज जीता। तो लेकिन मैं ही जीतूंगी यार, तभी तो मैं ही जीतूंगी क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा फनी अंदाज में की है। आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में नीचे कौन जीता। असल तो टैलेंट तो मैंने। 2000 years later. हम दोनों में से कौन विनर है, या फिर किसकी आवाज ज्यादा अच्छी थी, किसकी ज्यादा गंदी थी। और इसका नाम है सोनी नाम है। और इसका ये बताइए किसकी ज्यादा अच्छी आवाज थी, चलो बताओ। दोनों की बहुत अच्छी थी, दोनों ही विनर है मेरे लिए। दोनों विनर है। वाह ये तो बहुत मजा हो गया। तो आपने सुन लिया कि आपने लाइक जरूर करना है और इसी के आगे आप बताएगी मोमी को क्या करना है। सब्सक्राइब करना है, लाइक तो बहुत ज्यादा करना है और सब्सक्राइब भी बहुत ज्यादा करना है और शेयर भी, और कमेंट भी जरूर करना है। सही है, कमेंट भी नीचे कमेंट बॉक्स में खुला पड़ा। तो अब वक्त हो गया बाय बाय कहने का। तो हमें इजाजत है। टॉमी, मोमी एंड सोनी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो से। और